So hey, what's up YouTube? Welcome back to another vlog. I'm Shravan. You are watching my YouTube channel SKM Backpackers. So guys, आज मैं इस वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा नीडलिंग का जो पूरा लेक्चर होगा, पूरा मैंने वर्कशॉप किया था, उसमें आप पूरा कम्प्लीटली नीडलिंग के बारे में सीख सकते हो। बहुत सारे लोग पूछते थे कि श्रवण भाई पर तुमने बस केवल प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल नॉलेज के बारे में ही दिखाए हो, थ्योरी नॉलेज नहीं दिखाया। एक्चुअल क्या होता है कि नहीं, थ्योरी नॉलेज होती है, 1 आवर का होता था हम लोगों का, जिसमें पीपीटी होता है। तो पीपीटी अगर आप चाहते हो कि पीपीटी मुझे मिले, तो उसके लिए आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लो, मैं आपको इंस्टाग्राम पे नंबर दे सकता हूँ, नंबर से आप मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज करके आपको पीपीटी भेज दूंगा, जहाँ से आप पूरा नीडलिंग के बारे में, आप उनके इंडिकेशन, कॉन्ट्रा इंडिकेशन, उनके जितने भी टाइप्स होते हैं, कौन कौन से कंडीशन में ये देते हैं, उनके डिफिनेशन, उनके सारे बारे में इंफॉर्मेशन, सारा कुछ आपको उसमें पढ़ने को मिलेगा। और उसके बाद फिर आप प्रैक्टिकल नॉलेज करना, तो आपको अच्छा समझ में आएंगे जो सर बता रहे, बहुत ही अच्छा, मतलब ऑन इन हैंड पेशेंट पे बता रहे, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आपको जो डाउट्स होते हैं नीडलिंग के बारे में वो चीज़ क्लियर हो जाएंगे और आप भी ड्राई नीडलिंग कर सकते हैं अगर आप फिजियोथेरेपिस्ट हैं। तो अगर आपने फिजियोथेरेपी कंप्लीट कर लिया है तो आपके लिए सबसे बेस्ट वीडियो होगा। तो चलिए देखिए आप लोग ये पूरा लेक्चर। एक्सेप्ट इन मसल एंड इन टेंडन बर्सा इन लिगामेंट मोस्ट ऑफ द टाइम राइट फॉर फेशिया and the bone we have a different maneuver. So these are the needles. You will be getting a guide tube, blue palette and the needle. Right? These thing, three things are there. Visible है सभी को? Yes sir. Insert a needle. सबसे पहली चीज. तो कौन तीनों चीजें पता लग गई हैं आपको? So guide tube will help you to put the needle into the muscle, right? So always make sure your guide tube is in depression. Then only it will give you a painless entry of needle, right? Depression, take out the needle and palate same time and drop the palate. And now with the single tap, you have to insert the needle just this much into a 90 degree and then insertion. Yeah, this will be the basic step how to insert a needle. तो हम ऐसे तीन नीडल्स को इंसर्ट करेंगे। राइट ऊपर डिप्रेशन कैसे? जस्ट पुट अ प्रेशर ओवर द स्किन। ओके। या आई थिंक यू आर एबल टू सी द डिप्रेशन ऑन द थ्री एरियाज राइट। सो द फर्स्ट मैन्यूवर the to and fro that will be used for your muscle trigger points. So finding a trigger point process is known as fishing. In fishing we used to put a rope into the water yes. with a hook and then we find the fish. Similar we have put the rope, this needle is like a rope we have put inside the muscle and now we have to find the fish. This process is known as fishing for finding trigger point and the maneuver is known as to and fro method name is to and fro. Clear? This will be used for muscle trigger point and tendon bursa ligaments. Next one for the fascia. So for fascia most of the time we are going 25 degree angle, but now we are learning so we can change the angle also. So the name is twirling. In twirling we used to move the needle. See, if you are moving this 3 times clockwise, so you have to compulsory go for 3 times anti-clockwise, otherwise the needle will get stuck. If you are treating fascia, most of the people what they have done, move kar diya, chhod diya, itne mein muscle stiff ho jayega, the fascia will wrinkle and the needle get stuck, right? So these things are there. Make sure if you are doing 4 turns in clockwise, go for 4 turns anti-clockwise, right? The third one over the bone. So in some conditions where we are getting bony overgrowths or stress fracture, we have to use the periosteal method or known as periosteal pecking, means hitting the bone. Yeah. So painful नहीं है इतना जितना आप सोच रहे हैं. Any doubt? किसी maneuver में शुरू करिए फटाफट, delt पे ही शुरू करिए. Sir, remove this. थोड़ा पीछे की तरफ आ जाइए, circle बड़ा कर लीजिए. Right, we'll go for the basics of this marking. The lower end of the scapula. सभी को विजिबल है? यहाँ पे खड़े हैं. आप आ जाइए, तरफ आ जाइए. थोड़ा पीछे पीछे की तरफ जाइए. और थोड़ा सभी को विजिबल होगा.
अब विजिबल है? सो द लोअर बॉर्डर ऑफ स्कैपुला, द स्पाइन ऑफ स्कैपुला, राइट? तो यहां से ये शुरू हो रही है, इट इज एंडिंग टुवर्ड दिस पॉइंट. सो दीज आर द वेरी थ्री बेसिक मार्किंग फॉर स्कैपुला. हम क्या करेंगे, जॉइनिंग, राइट, स्पाइन ऑफ स्कैपुला एंड दिस इज द मिडिल बॉर्डर ऑफ स्कैपुला. यहां तक कोई डाउट? अब जो हमने थोड़ा सा अपरेज बनाया, विल फाइंड दी सुप्रा स्पाइनस फोसा. ये देखिए हमें मिल रहा है सुप्रा स्पाइनस फोसा. सो इसी की मार्किंग के साथ मैं ज्वाइन करूंगा इसे शोल्डर पर. तो बकल जो भी है वहां पे इंसर्ट होती है मसल, और ये आ गया हमारी लोअर भी. इसको हम थोड़ा सा कर्व कर देते हैं, लगे मसल है, राइट? एनी डाउट? अभी तो कोई प्रॉब्लम? ठीक है. सो व्हाट इज द ओरिएंटेशन ऑफ दीज मसल्स? सुप्रास्पाइनेटस टुवर्ड द शोल्डर, राइट? सो मैं इन्हें ड्रॉ करता हूँ. इन्फ्रा, सो इन्फ्रा आल्सो हैविंग द सेम इंटीग्रेशन. यस सर, राइट? थोड़ी थोड़ी इमेज आपकी बन रही है मसल्स की. सो दीज आर द मसल. हियर वी हैव द tendinous part of the both muscles, right? हमने tendon भी बना दिया, हमने muscle भी बना दी, borders भी create कर दिए. अब आ चुकी है angle. Angle यहाँ पे थोड़ा typical है. So सबसे पहले हम करेंगे supraspinatus. As we know, muscle is lying in the supraspinous fossa. So we have an ample of space over here. So first one, the muscle trigger. So in the belly we will find the trigger point. Second is for your trigger point, and third one here is for your tendon or ligament, whatever it is present. Similar, in infraspinatus we have two kind of fibers, like upper and the lower, if we distinguish. So upper and lower muscle, here we supposed to find a trigger point, right? And one over the tendon. Angle, so these two we know that we have the space, we have a fossa, so we'll go for 90 degree, and here we don't have a space, so we'll go for oblique angle, or we say 45 degree angle. 45, here we don't have space, we have a proper flat muscle, so iske liye hum kya jayenge, 45, not 90, 45, because we don't have a space. 90 we will apply over there, we know we have a space, we have a good space, so 45 degree. Right? Clear है? Mm. 45 degree angle will go for. किसी को कोई doubt? Sir, वैसे space तो यहाँ पे भी है ना? कहाँ पे मैडम? Infra के लिए. Infra में direct bone है. आप muscle को remove करेंगे तो bone flap मिलेगा. यहाँ पे आपको fossa मिलेगा. Okay. That's why I mentioned fossa is present over there. इनको लेंगे, remove करेंगे 90 degree. ये 90 नहीं है. Usually लोग क्या करते हैं? ये 90 चले जाते हैं. अभी तो पीछे bone है तो कोई problem नहीं आएगी. यहां करेंगे 90, एपिकल पार्ट ऑफ लंग में जाएगा. सो मेक श्योर स्पाइन ऑफ स्कैपुला 90 डिग्री. दिस इज 90, सी डायरेक्टली सेटल्स इनटू फोसा. अगेन ये भी जाएगी फोसा में, बट हियर वी हैव अ लिटिल लेस स्पेस देन द फर्स्ट वन. एंड थर्ड वन इज आर टेंडन अप्रोच, विच इज एट 45 डिग्री एंगल, राइट? So we have taken this. So 90 and now 45. At 45 you have to bend the needle. See? And this will bend very smoothly. 45. Clear? Again we'll do for the muscle. 90 and 45 degree insertion. Again for the trigger point. We'll take and insert. Break at 90, maintain the angle at 45, and insert toward the, see, toward the tendon. Aapka needle ja raha hai. This is for the supra and the infraspinatus. Clear? Any doubt? No. Shuru kariye sir.
right? So first find the tuberosity, one mark over tuberosity, और इसी में देखिए एज, राइट, ये हमने थोड़ा स्टेबल किया, क्लियर, ये आपके फाइबर्स हो गए, and one point over the tuberosity, and then we have the facial approach. So in facial approach we are going for isko hum tronne sideline mein, jaise sideline mein to ho jayega, right? So angle which we'll be using is 90, right? 90 for the deltoid, and then we have the facial approach. If you see, sir, extend kariye elbow ko, tricep, bicep. And here we have the empty area which supports fascia. Here we have a thicker layer of fascia. Fascia hai to sabhi jagah, but here we have superficial and thicker. Bas patient ko kya relaxed position mein, angle 90 hai. सिटिंग में करते थोड़ा आपको कंफ्यूजिंग रहता कि ये 90 कैसे है, बट नाउ यू कैन रिलेट इट्स एक्चुअल अ 90 डिग्री एंगल, सेम ओवर द ट्यूबरोसिटी. मेक श्योर व्हेन यू आर डूइंग पेशेंट हैंड इज इन न्यूट्रल पोजीशन. सी, अब पेशेंट का हैंड न्यूट्रल नहीं है, यू कैन फील द ट्यूबरोसिटी एक्चुअली, बट व्हेन इट इज इन न्यूट्रल देयर विल बी टिश्यू इन द सब्सिडरी नियर साइड बाय रीजन वी हैव अ एम्प्टी टिश्यू और इनफिल टिश्यू या लूज टिश्यू यू कैन से. सो यू कैन डू ओनली एट दैट टाइम. And when we have the facial approach, so angle we will use 25 degree toward the midline. So थोड़ा सा हम पीछे से लेंगे, प्रिकट 90, ये एंगल आपका हो गया 25. So we can lift a little skin and enter, and you will feel the needle is in superficial region, right? 25 degree angle, thoda sa skin lift and enter into the fascia. Lift karke dal, thoda sa lift kar taki fascia, yes. अदरवाइज यहाँ मसल और स्किन दोनों इंटैक्ट है, थोड़ा सा आप लिफ्ट करेंगे सिर्फ स्किन को. सी, स्किन को मैंने लिफ्ट किया और निडल अंदर, एंड यू कैन पेल्पेट ऑल्सो निडल, निडल आपको पेल्पेट भी होगी, यस, यू कैन सी सबकुटेनियस, क्लियर, डेल्टॉइड, ट्यूबरोसिटी एंड फेशिया. शुरू कर दीजिए. So biceps, two heads we are having, one and two. ये जाकर जहां पे भी join होते हैं. This is your muscle. Angle 90. So nothing problematic. Twitch response, dekha? Yeah. Direct we had hit at the trigger. So medial side की muscles पे आपको थोड़ा ज्यादा रहेगा, ये twitch आया, एक और ये लीजिए. Done? कहाँ देख twitch देख रहे थे? नहीं ना, देखा नहीं? अब नहीं है, कुछ जब twitch आया था, that was बहुत मस्त twitch आया. इसके बाद क्या नहीं है मेरे? थोड़ा सा अंदर की तरफ से, बस ओके, परफेक्ट.
सो टेंडन का कुछ कह रहे थे, टेंडन हम ये लीजिए, प्रोमिनेंट टेंडन आपका आ गया ट्राइसेप का, क्लियर? सो एक्सटेंड करिए सर, नहीं एक्सटेंड, हाँ देख रहे हैं, मिडिल फाइबर, मिडिल एंड द लेटरल, ये लेटरल फाइबर है, सो ये गया ट्राइसेप का मिडिल फाइबर, दिस इज योर मीडियल एंड द लेटरल फाइबर विच इज एंडिंग ओवर दिस एरिया. मसल ओरिएंटेशन इज अवे फ्रॉम द शोल्डर, राइट? एंड वन ओवर हेयर, ये आप स्टार शेप देखेंगे, हेयर वी हैव टू गो 45, 45 ओवर टेंडन एंड 90 ओवर मसल. कोई एंगल में डाउट? नो सर. अभी तक कोई प्रॉब्लम आई किसी एंगल में? फेशिया में हर जगह 25 है. 25. So 45 degree angle, direct insertion toward the olecranon process, ilia, और इंसर्ट, ये क्या 90, वो स्लांटिंग सरफेस है ना तो आपको लग रहा है थोड़ा सा, तो ये देखिए करेंगे तो आपको अब 45 लगने लगेगा. हाँ ठीक है, वो थोड़ा स्लांट सरफेस है इसलिए. देन वी हैव फॉर द मिडल, ये रहा बहुत प्रोमिनेंट ट्रिगर पॉइंट, देखिए ट्विच रिस्पॉन्स दिख रहा है इस एरिया में, ये लीजिए डन. ट्राइसेप्स See the flexion. Right? From here, a radial nerve is also passing. So, thoda sa careful rehna is jagah pe. Over specific over this point. Yahan pe kai baar lagane ke baad radiating pain reh jata hai. राइट द सेम थिंग. अब एक फिनोमेना और है कि यहाँ पर स्पेसिफिक रेडिएटिंग पेन क्यों रह जाता है, राइट? एंगल इज 90 डिग्री, पेन आया वही वाला पेन मैं कह रहा था, पेन हो रहा है अभी भी हो रहा है. सो फॉर हिम दिस पॉइंट इज दैट आई वॉज टॉकिंग अबाउट. सो अभी हमने जो निडल किया, ये निडल नर्व के बिल्कुल पास है, अगर ये इनका पेन का थ्रस्ट बहुत ज्यादा होता means there may be chances that we are near to the nerve. अभी हम nerve के पास हैं और वो pain बहुत ज़्यादा radiate कर रही है. It is giving us a message that remove the needle. That I am getting hurt, please remove the needle. So at that time, if patient is giving us a response that बहुत high thrust pain है, then we'll take the needle out or change the angle and you will see the twitch. Right? Right, so we'll change the angle for that thing. Any doubt? Oh God, again. So बिल्कुल इसी के नीचे हमारी आ जाती है ECRB. Yes. तो ये दोनों मेजर मसल्स ही आपकी कल्प्रिट हैं फॉर द पेन इन और द डेवलपिंग ऑफ द लेटर. Okay, thanks. So for this also, we'll go for 90 degree. हाँ टेनिस एल्बो के लिए टेनिस, राइट? सो नेक्स्ट इज द टेरिस मेजर एंड माइनर, राइट? सो दीज आर द बॉर्डर्स ऑफ द स्कैपुला. अब थोड़ा सा बॉर्डर चेंज हो चुका है एज योर पेशेंट इज इन लाइन, तो थोड़ी सी स्कैपुलर मूवमेंट इज इन फॉरवर्ड पोजीशन. सो फ्रॉम द टिप इट स्टार्ट्स,
and from almost half an inch up, your minus starts, right? Teres major and teres minor. These are the triggers. Angle will be 45 degree toward the shoulder. Bracket 90, angle 45, insert. Bracket 90, angle 45 and insert. Clear? Any doubt? No sir. Marking और बना लेते हैं हम lats की. 90 insert, 45. This is your lats. So lats के fiber हमारे कहाँ जा रहे हैं आपके? Toward the shoulder, outside. So here we are having the facial distortion area, right? So fascia is distorted in most of the areas, major in the major muscle you will find, right? Here in the rhomboids, then here in the lats, and here in the thoracolumbar fascia. Fascia yahan pe to directly hai. So here the facial layer is very much prominent, right? Over here, why? Because yahan pe ribs nahi hai. Yahan to chalo ribs hai. That's why the facial layer is very thin. But over here we are having a thick layer of fascia. You've लिया thoracolumbar fascia भी draw करा. This is the central spine line, right? तो अभी तो आप ट्रेस मेजर माइनर करिए, नेक्स्ट हम ये करते हैं 45 डिग्री इंसर्ट. अगेन यहाँ पे ट्रिगर है. क्लियर? यहाँ भी 45 25 सर 25 फेशिया है. फेशिया के लिए क्या करेंगे हम 25. आपको सुपरफिशियली फील होगी निडल जब भी आप 25 करेंगे. स्किन को करेंगे पिक एंड इंसर्ट दी निडल. ये लीजिए सुपरफिशियली. आ गई. एंड आउट 25 टुवर्ड द मिड लाइन. सुपरफिशियली हैविंग द बीजियस एंड देन DPI having rhomboids. Superficially आपकी traps जो है उसका middle fiber that covers the rhomboids. हाथ की तरफ से दोनों. Right, so it starts from the lower border until the ridge of spine of scapula. Major and minor. Integration is toward the ठीक है सर. Trigger. अब angle. अब angle थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा. 45 ज्यादा deep है या 55? 55 ज्यादा deep है. 45 वो. नहीं 55 ज्यादा deep है. 55 जा रही है. एक सेकेंड. हाँ जी सर. ट्रेपीजियस रोम्बॉइड्स. इफ एम ये 90 हो गया, ये 45. अभी कहाँ जा रहा है? तो थोड़ा सा स्पेस दीजिए. लंग्स. इट इज गोइंग मोर डीपर. अब 55, ये 45 हो गया, ये 55 है. ये कहाँ जाएगा? अब इसको कोई 35 नहीं बोलेगा. वो मैच का रहता है ना एंगल, छोटा वो ऐसे रहता है. मैं 55 बोलता हूँ, राइट? आपको लगे आप 35 बोल दो. सो फॉर डीपर मसल वी गो फॉर 55 35 35, जो भी आप बोलना चाहते हैं. डीपर द मसल द लोअर द एंगल, द मोर नियर टू द स्किन, राइट? सो एंगल बस इसीलिए था बताने का. सो हियर टुवर्ड द स्पाइन वी हैव टू गो. ये हमने लिया, ब्रेक किया, लिफ्ट एंड ये आपका 90 45 35 या 55, जो भी बोल दो. अभी क्या हुआ मुंबई में, कोई बिल्कुल जिसने लिया होगा
पीसीएमबी मैथ साथ में लिया हुआ था, वो हो गया सर ये एंगल तो अलग है इनका, देखो मैथ का प्रॉब्लम था ये, तो मैं भी गूगल में इंजीनियर होता। ये लीजिए एंगल 35 लो। एंगल ऑफ स्कैपुला और ये रहा कर्वेचर। एंड हियर इज योर थोरैकोलम फेशिया। Spinous process and half the inch from the spinous process. These are the points. Angle will be 90 degree. Sarcoiliac ligament. So, सबसे पहले शुरू करते हैं sarcoiliac ligament पे. Along the junction between the PSIS, right? So spine पे भी हम नहीं जाएंगे, बाकी अब सारी जगह 90 डिग्री। सो दिस विल बी द इनिशिएशन फॉर द PIVD, herniation, सब में आपको सभी पॉइंट्स कवर करने हैं। सो वी आर हैविंग अपर मिडल एंड लोअर, ऑलमोस्ट ये आपका हो गया अपर फाइबर, देन मिडल, थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ रिब एंड देन द लोअर। फॉर फीमेल पेशेंट गो लाइक दिस, सो यू विल बी गेटिंग द मिडल एंड द लोअर फाइबर, अपर तो वहीं पे रहेंगे। सो यहाँ पे भी एक छोटी सी कॉन्ट्रोवर्सी है, एंगल 35-45, पेक्टोरलिस मेजर एंड माइनर, माइनर नीचे की तरफ रहती है। सो फर्स्ट स्टेप, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, या थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ रिब आपकी जो माइनर है वो कवर करती है थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ रिब को। इंसर्शन का ओरिजिन आपका स्टर्नम से ही है, वो सेम है। सो अगेन मसल का प्रॉब्लम है, डीपर मैं लिख देता हूँ सर, ये आपका हो गया 35। सो विच वन इज मोर डीपर, उसके लिए क्या होगा, ये हमने दोबारा उल्टा लिख दिया, ये 45 है।
ये 55 35 जो भी कह लो। प्रिक 35 डिग्री लेफ्ट एंड इंसर्ट फॉर दिस विल गो फॉर 45 ओनली। ये हमने 45 लिया, ये लीजिए लंग्स का ध्यान। यस लंग्स का ध्यान बिल्कुल रखना, एंगल के साथ ही जाना है, बिना एंगल के प्रॉब्लम। शुरू करिए। बनाया एंड देन इट मूव्स अप टू द अपर सर्विक्स, जिसको हम अपर सर्विकल बोलते हैं। सिमिलर ओवर द अनदर साइड, दोनों तरफ ये हो गया। एंड फ्रॉम द क्रेस्ट ऑफ स्पाइन, ये देखिए ये आपके सेम एंगल ऑफ द क्रेस्ट ऑफ स्पाइन आपके अपर फाइबर्स आते हैं। यहां तक हमने लिया, ये क्रेस्ट ऑफ स्पाइन है। ये सारे आपके अपर फाइबर्स हैं। एंड फ्रॉम सेम फ्रॉम द क्रेस्ट ऑफ स्पाइन वी आर हैविंग द मिडिल फाइबर्स। एंड देन फ्रॉम हियर टिल द T12 वी आर हैविंग लोअर फाइबर्स। ये आपकी ड्रॉ हो चुकी ट्रैप्स। ये लीजिए पर डिग्री 45 बिकॉज यह सिंगल मसल है। सो यहां पे प्रॉब्लम था, सुपरफिशियल के लिए क्या यूज करेंगे 35 लिया, बिल्कुल लोअर किया। Then over the upper particle of the traps, same यहां पर भी 45 ही जाएगा। ये थोड़े से डिफिकल्ट है, यहां पर हम यूज करेंगे 90 डिग्री टुवर्ड द हेड, बिकॉज यहां पर अगर हम कर दें टुवर्ड दिस साइड एपिकल पार्ट ऑफ लंग इज वेरी प्रोमिनेंट। यहां से आपको सीधा मिलेगा फर्स्ट रिब, ये फर्स्ट रिब है, फर्स्ट स्टेप के बिल्कुल नीचे है आपका ये अपर फाइबर। सो 90 डिग्री टुवर्ड दी हेड हमने लिया और ये बिल्कुल स्किन के साथ लगता हुआ ये 90 डिग्री आएगा। राइट, मेक श्योर आप नीचे से फाइबर को पकड़ रहे हैं एंड देन यू आर इंसर्टिंग। नहीं मैम, सिटिंग में केस बिगड़ने के चांस ज्यादा है। 45 यहाँ पे भी 90 डिग्री एंगल। सो इन प्लांटर फेशिया है तो थिक बैंड, इट्स अ थिक बैंड एंड स्टार्टिंग फ्रॉम द कैल्केनियम एंड सेटलिंग इनटू द फुट। सो व्हाट इज द प्रॉब्लम, इफ वी गो फ्रॉम द लोअर साइड इट विल बी पेनफुल फॉर अ फ्यू डेज।
right? So that's a problem. So we are going from this side. So that we are having a soft tissue over here. That will be a little good to perform. You can go up to 40 mm, 50 mm needle for these things, right? If your patient is having flat foot, then there may be chance the numbness can appear. Because if the foot is flat, the nerve bed is settling over the fascia. जो आपका नर्व बेड है वो एग्जैक्ट ओवर आपकी प्लांटर फेशिया पे है, तब नमनेस हो सकती है और देयर मे बी सम हाइपर एक्सटेंसिव पेन एट दैट टाइम. एंड नेक्स्ट फॉर द कैल्केनियल्स पर, सो वी हैव टू मिमिक द एक्सरे, हमें साइट को आइडेंटिफाई करना है एंड देन वी हैव टू हिट द एरिया. लिया ये डायरेक्ट बोन को हिट, यू हैव टू हिट दैट एरिया कंटिन्यूसली, राइट? 90 सर, ऐसा क्यों लगा कि यहाँ पे बर्निंग सेंसेशन है? बोन को हिट करेंगे तो आएगी. सर, यू कैन डू लेटरल मीडियल, बोथ साइड. मीडियल साइड ओनली, लेटरल साइड पे भी आपको इतना सपोर्ट कहाँ है? लेटरल साइड पे आपका पूरा बोन आया था फुट का. सर ये मतलब एक्सरे रखा, देखा यहाँ है, डाल दिया. सर, कैन यू रिपीट दैट हाइपर सेंसिटिव वाला पॉइंट? व्हिच वन? हाइपर सेंसिटिव कब हो जाएगा? हाँ या इट विल बी हाइपर सेंसिटिव व्हेन it was about plantar fascia. Okay. When your nerve bed is near to facial bed, ऐसा. अब नर्व और फेशिया बिल्कुल पास पास है. हाँ. फेशिया को आप हिट कर रहे हैं, तो नर्व को भी लग सकता है. सर, when we have to use the 25 फेशिया के लिए सर, like over the muscular fascia. नहीं, आपके कॉलेज से दो तीन लोग आ रहे हैं. Direct hit to the bone. You will get stress fracture also over here, right? So for same treatment will go. Next up here, यहाँ पर 25 degree, lift, ये 25, insert. हाँ जी सर, पैसे देख रही है सीधा. ये आपका हो गया TFL, राइट? राइट, ये आपका IT band हो गया. यहां से आपका आता है glutes, जो मर्ज हो जाता है फर्दरली IT band में.
राइट, तो ये आपके पॉइंट्स हैं, मिडिल कहाँ कहाँ, इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ईच अदर 90 डिग्री पे. और ओवर द टू घंटा विल मेक अ स्टार लाइक अपीयरेंस. एक इन सब पे निडल लगेगी. सब पे निडल लगेगी. एक देखिए सर, मल्टीपल मसल्स आ रही हैं, वी आर हैविंग टू पार्ट्स ऑफ टीएफएल आल्सो, ग्लूट्स भी है, आईटी बैंड का खुद का भी है, तभी ये स्पेशल अपीयरेंस. लाइक नॉर्मल लैंग्वेज में वैसे ही कंसेप्ट चाइनीज मेडिसिन का है, वी कॉल इट ड्रैगन सर्कल. इसको ड्रैगन सर्कल बोलते हैं. यस, ये वाली तो निडल बिल्कुल डायरेक्ट आपकी ट्रोकेंटा पे ही हिट करेगी. तो 90 डिग्री ये भी सारा सर, ये फेशिया है ना सर? हाँ हाँ सर, फेशिया पे थिक फेशिया है सर, तो हम 90 पे जाएंगे. 90 पे जाएंगे, अदरवाइज आप दोनों कर सकते हैं. वैसे तो देखिए फेशिया की मेजर जो अभी तक, तभी हम मैंने इतने सारे मार्क लगाए हैं सर, आपको पूरा पियर्स करके 90 जाना है. वेन एवर यू आर ट्रीटिंग आईटी बैंड, आपको पूरा निडल से उसे भर देना है, तभी वो काम करेगा. राइट, ये लीजिए. नेक्स्ट करते हैं हैमस्ट्रिंग और ग्लूट्स. ग्लूट्स राइट, ये आपका हो गया बाइसेप फेमोरिस. टेंडन पे भी होगा राइट. लीजिए बीच में से बिल्कुल इसके नीचे से आपकी पास करेगी फेमर, तो ये फीमर के साथ ही अटैच रहती है इसकी सेकंड हेड. शुरू करिए राइट. ये आपका पीएसआईएस है. पीएसआईएस तो यहाँ से हमारा फ्लैप शुरू होता है ग्लूटियस मीडियस का. मीडियस मिनिमस यहीं मिलेंगे, मैक्सिमस ये जा रहा है आपका राइट. ये पूरा पूरा टुवर्ड मेजर बल्क ट्रोकेंटा. ये आपकी पीएसआईएस रिज हो गई. अब यहां से अपर रिज से तो आपकी आएगी मसल ग्लूटियस. कौन सी ऊपर तो मीडियस आएगी, नीचे मैक्सिमस. And they are settling into trochanter. जाकर सारी की सारी सेटल हो रही है आपकी trochanter की तरफ. Right? इसके बिल्कुल नीचे से आपकी रिज शुरू होगी मेमस की. ये जरा यहां पे इसका बॉर्डर मिनिमस का. इलियम पे आपको ईजिली मीडियस की और मिनिमस की रिज मिल जाएगी. ठीक है, मीडियस एंड मिनिमस ये तो यहीं पर ही हो गई. फिर आ जाती है मैक्सिमस की बारी, इनको बिल्कुल सरपास करके जाती है. ये यहाँ से ये चली गई और इस लोअर पोर्शन से यहाँ चली गई, जो आपकी ग्लूटियल हैमस्ट्रिंग जंक्शन है राइट. तो आप देख रहे हैं इतना बड़ा आपका एरिया है. yes. और सारी की सारी मसल कहाँ जा रही है आपकी, ओवर दी ट्रोकेंटा. लोअर पोर्शन में यहां पर ये तीन. क्लियर, नो डाउट. अब इसी के बीच में एग्जैक्ट इसी रिज से आपकी निकल के आती है पिरिफॉर्मिस. तो ये हमने ली इसी के बीच में से छोटा सा बैंड आपका पिरिफॉर्मिस का. और ये क्या पास हो रहा है, शेटिका. ये देखिए
ये आपका रिज था, ब्रीफ फॉर्म इसका, ट्रिगर एक ये रहा, एक ये रहा। तो स्टैटिक पे नहीं जाना, साइड वाइज 90 डिग्री पर हम जा सकते हैं, इनके ऊपर भी 90 यूज होगा। ये रहा आपका ग्लूटल पोर्शन, रेटिनाकुलम, लेमेन लैंग्वेज में नी ऑफ द आई, राइट। तो यहाँ से जाएगी आपकी निडल अंदर, ये लिया, फूल को पल्पेट किया, नो इसमें है, कोई बात नहीं, राइट भी तो है। तो ये तो हो गया आपके 90 डिग्री, एंड नेक्स्ट टू 45, क्वाड्रिसेप्स टेंडन के लिए विल टेक द 45 डिग्री एंगल, एंड ओवर हियर फॉर द पैटेलर टेंडन, यहाँ पे सभी को पता है रिफ्लेक्स आता है, तो थोड़ा सा पेशेंट के लेग पे फिंगर आपको प्लेस करके रखनी है, टेंडन करके, राइट। ये लिया, रिफ्लेक्स आ चुका है, बस जो आना था आ गया, एंड नाउ यू हैव टू बाईपास द पैटेला, आपको यहाँ से 45 डिग्री एंगल पे पैटेला को बाईपास करना है। सर बहुत पेनफुल है, बस अब हो गया, ऑलरेडी। सो दिस इज योर इंट्रा आर्टिकुलर नी अप्रोच यूज्ड इन OARA पोस्ट फ्लेक्चर स्टिफनेस आल्सो। अगर नी पूरा बेंड हो, मतलब फ्लेक्शन नहीं आ रही ढंग से, तो ये कर दो। सर जो नी रिप्लेसमेंट के केसेस होते हैं, देखो सर रिप्लेसमेंट में ऐसा है, अब रिप्लेस ही हो चुका, बचा ही नहीं कुछ करने को, नहीं बट फिर भी स्टिफनेस है और वो बंदे को बेंडिंग, वो आईएसटी हम आपको करना पड़ेगा क्वाड्रिसेप्स पे, आईएसटी हां, रिसर्च भी है मेरी इस पे, बड़ा अच्छा रिजल्ट है सर। अपर डोर, यस आजिए नेक्स्ट करें इंट्राआर्टिकुलर, सो वी हैव टू गो फ्रॉम द बाइसेप्टल रीजन और सीधा, मतलब थोड़ी बड़ी नीडल यूज करेंगे हम, कितने में 50, ठीक है, और शोल्डर खुल नहीं रहा, लैब्रम टाइट है बहुत ज्यादा, लैब्रम पे प्रेशर बहुत ज्यादा है, तभी अलोंग द जॉइंट हम जा रहे हैं, प्रॉपर इन द जॉइंट, जॉइंट लाइन पे डायरेक्ट आपको कैप्सुलर जॉइंट की तरफ पियर्स करना है।